हाँ तो दोस्तों, हम लोग इस समय हैं हनुमान चट्टी क्रॉस कर चुके हैं और अब फूल चट्टी पहुंचने वाले हैं। ठीक है, फिर उसके बाद जानकी चट्टी आ जाता है। तो जानकी चट्टी के पहले खरसाली विलेज है, वहीं पे हमारा स्टे है यमुनोत्री कॉटेज। तो दोस्तों ये देखिए रोड यहाँ पे, तो रोड बहुत सकरी है और बहुत खराब रोड है। बगल में पहाड़ी है, नीचे खाई है, बहुत ही डेंजरस रोड है। और ऊपर से रात का समय पानी भी बरस रहा है, सोने पे सुहागा। वो तो सुख बनाओ, हमको ये ट्रैवलर मिल गया तो हम बहुत आसानी से चला रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों किस तरीके की सकरी मोड़ है, तो बहुत डेंजरस है समय। पर इसीलिए दोस्तों मैं कहता हूँ कि यमुनोत्री की जो ट्रिप है, जो ये 4 धाम की ट्रिप है, ये सिर्फ स्पिरिचुअलिटी से नहीं भरी है, एक एडवेंचरस ट्रिप है। तो आप अगर एडवेंचरस हैं और एडवेंचर के शौकीन हैं तो दोस्तों ये 4 धाम आपके लिए है। आइए, आपको ब्लेसिंग भी मिलेगी और उसके साथ साथ आपके लिए एक एडवेंचरस एक्टिविटी भी हो जाएगी।